अगर कोई तकलीफ पहुंच गई तो सब्र कर लेना, कोई मुशक्कत आ गई तो सब्र कर लेना, किसी ने धक्का दे दिया तो सब्र कर लेना, किसी ने अगर दो बोल सख्ती के तुमसे बोले तो सब्र करना। अगर किसी को तुम्हारा वहां लोगों से मिलना आना जाना उठना बैठना तुम्हारी तरफ लोगों का ना किसी को अच्छा ना लगा तो सब्र करना।